Good morning, students. How are you today? Well, children, we have already started your chapter number 2, Nutrition in Animals and Humans, and we were learning human digestive system. In human digestive system, so far, how the food is traveling in all the parts of the digestive system, like from your mouth to your esophagus to your stomach. So till stomach, we have learned everything. Okay, now today, we will be learning what is happening with the food in small intestine. After stomach comes the small intestine. Now, what is happening with the food in the small intestine? First, we will learn about what is small intestine. It is a long, coiled, narrow tube. This part of your body, okay, this is your small intestine. So, this is a long, it's a coiled, narrow tube. If we look at its length, it is around 7.5 meters. So imagine how long is your small intestine. Its total length is around 7.5 meter. Now, what is its location? Well, it is situated below stomach. Here you can see this is your small intestine. So you have your stomach wala part is niche situated. Partially digested foods get mixed with. Now, what is happening? What process is going on in your small intestine? Once the food, the partially digested food from stomach, it passes to small intestine. What is happening here also, there are few digestive juices like the pancreatic juice, which is secreted by pancreas. Then comes the bile juice, which is secreted by liver, and small intestine itself has its other digestive juices. So all these juices, they get mixed with the partially digested food which is coming from the stomach. Stomach se jo food aa raha hai, jo partially digested hai, uske saath mein pancreas se jo pancreatic juice secrete ho raha hai, wo liver jo bile juice secrete kar rahi hai, wo aur khud small intestine ke jo juices hain, ye mix up ho jate hain us partially digested food ke saath. And what they do, they complete the process of digestion of food. Jo food hai, now ab wo kya हो गया है, पूरा अच्छी तरीके से डाइजेस्टेड हो चुका है. अब जब फूड डाइजेस्टेड हो चुका है तो किसके लिए रेडी है वो? इट इज रेडी फॉर द एब्जॉर्प्शन. तो हमारा एंड प्रोडक्ट जो है, क्योंकि पूरा कंप्लीटली डाइजेस्टेड फूड है, वो क्या है? रेडी है फॉर एब्जॉर्प्शन. सो इन स्मॉल इंटेस्टाइन द एब्जॉर्प्शन ऑफ द कंप्लीटली डाइजेस्टेड फूड टेक प्लेस. नाउ इफ यू लुक एट द डिटेल स्ट्रक्चर ऑफ योर स्मॉल इंटेस्टाइन, व्हाट इज देयर? Like this is the inner lining of your small intestine. When we study the detailed structure, what we find, it has a finger-like projection. First of all, एक तो ये अंदर की तरफ infolding होता है. इसकी जो inner membrane है, उसमें इस तरीके से क्या होता है? Infoldings होता है on both the sides, ठीक है? And ये जो infoldings है, it has a small finger-like projection, which are known as villi. जो small intestine है, उसकी जो इनर वॉल है, उसमें क्या है? इस तरीके से फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है. ये क्यों है? दे आर जस्ट बिकॉज टू इंक्रीज द सरफेस एरिया फॉर एब्जॉर्प्शन. एब्जॉर्प्शन के सरफेस एरिया को बढ़ाने के लिए फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है स्मॉल इंटेस्टाइन के ऊपर, जिन्हें हम विलाय के नाम से बोलते हैं. और इसकी जो ये वॉल है ना, ये भी इनफोल्डिंग है इसके अंदर. ये इस तरीके से फोल्ड हो रही है, एकदम सिंपल इस तरीके से नहीं है. ये यहाँ पर इस तरीके से इसकी इनर वॉल फोल्ड हो रही है ऑन बोथ द साइड. And it has a finger-like projection, जिन्हें हम विलाय बोल रहे हैं. जो विलाय है, मान लीजिए इस तरीके से विलाय है, इसकी जो ये वॉल है, ये बड़ी थिन वॉल होती है, ठीक है? ये थिन वॉल है और यहाँ पे क्या है? ब्लड वेसल्स होते हैं. तो जो फूड होता है, जब ये फूड इस तरीके से है, ये फूड क्या है? इस थिन वॉल के थ्रू एंटर कर जाता है ब्लड वेसल्स के अंदर. और जब ये फूड ब्लड वेसल्स में आ जाता है, तो ये मेन जो ब्लड स्ट्रीम है उसमें एंटर हो जाता है और ये पूरे ऑल ओवर द बॉडी पार्ट जो है उनमें ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है. तो जो ब्लड पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट हो रहा है, इसके थ्रू फूड जो है वो भी ट्रांसपोर्ट हो रहा है. और अल्टीमेटली जो एनर्जी बॉडी को चाहिए, वो इस तरीके से हमारी बॉडी को मिलती है. ओके स्टूडेंट्स, आफ्टर स्मॉल इंटेस्टाइन द नेक्स्ट डाइजेस्टिव ऑर्गन्स दैट कम्स इज लार्ज इंटेस्टाइन. सो वी विल बी नाउ अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज हैपनिंग विद द फूड इन लार्ज इंटेस्टाइन. Now, large intestine, if we understand its length, then it is about 1.5 meter long. Jahan small intestine was around 7.5 meter long, hum dekhenge large intestine iske comparison mein kaafi chota hai. It is only around
1.5 meter long. Undigested food, or better known as waste, जो undigested food है, जो waste है, जो कहाँ से आ रहा है, it is coming from the small intestine. ये जो small intestine से जो waste आ रहा है, जब ये आ जाता है large intestine के अंदर, तो क्या हो रहा है? Large intestine, it absorbs water and certain salts from that undigested food. जो large intestine है, what it's doing? It is absorbing water and certain salts from the undigested food. जब ये सारा वाटर और ये एब्जॉर्ब हो जाता है तो ऑलमोस्ट क्या रहता है, अराउंड सॉलिड वेस्ट है जो कि रहता है. ये सॉलिड वेस्ट रहता है, ये सॉलिड वेस्ट जो है वो यहाँ हम इसका स्ट्रक्चर देखते, देखिए ये स्मॉल इंटेस्टाइन है. स्मॉल इंटेस्टाइन से फूड जो है वो पूरे कम्प्लीटली डाइजेस्ट हो जाता है. यहाँ जब फूड डाइजेस्ट हो जाता है तब क्या होता है, जितने भी न्यूट्रिएंट्स उस फूड के अंदर प्रेजेंट है वो ब्लड जो है उसे एब्जॉर्ब कर लेता है और ट्रांसपोर्ट कर देता है बॉडी के अंदर. अब अनडाइजेस्टेड फूड जो भी रह रहा है वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर. लार्ज इंटेस्टाइन में क्या हो रहा है, जितना भी वाटर रिमेनिंग रह रहा है उस वेस्ट के अंदर, उससे लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो रिस्टोर कर लेगा, उसे वापस से एब्जॉर्ब कर लेगा और कुछ जो सॉल्ट वगैरह हैं वो भी वो एब्जॉर्ब कर लेगा. अब फूड जो है, अब हम फूड नहीं बोलेंगे, अब हम इसे वेस्ट बोलेंगे. जो वेस्ट से ये अब ट्रैवल होता होता क्या होगा, ड्राई हो जाएगा, एकदम सॉलिड हो जाएगा. ये जो सॉलिड वेस्ट है ये फिर हमारे रेक्टम वाले पार्ट में एंटर करता है और यहाँ से ये एनस के थ्रू हमारे बॉडी से रिमूव कर दिया जाता है. एंड जो रिमूव, जो वेस्ट रिमूव हो रहा है उसे हम फीसेस कहते हैं. ये जो प्रोसेस है जिसके जिसकी हेल्प से जितना भी वेस्ट है हमारी बॉडी से उसे हम रिमूव कर रहे हैं, ये प्रोसेस कहलाता है इजेशन. तो यहाँ आपका कंप्लीट होता है ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम. ठीक है, हमने अच्छे से स्टडी किया, हमने देखा ये माउथ से स्टार्ट हो रहा था. ठीक है, ये पूरा आपका ईसोफेगस से लेके एनस एलिमेंट्री कैनाल है उसका पूरा हमने अच्छे से डिटेल स्ट्रक्चर जो है वो स्टडी कर लिया. जितने भी ऑर्गन्स इसके अंदर कवर हो रहे हैं वो सारे ऑर्गन्स भी हमने अच्छे से कवर कर लिए हैं. तो यहाँ कंप्लीट होता है ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम. नाउ वी विल बी मूविंग टूवर्ड्स योर नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज द प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन इन एनिमल्स. सर स्टूडेंट्स, डिफरेंट एनिमल्स दे हैव डिफरेंट बॉडी स्ट्रक्चर. ओके, द प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन इज डिफरेंट इन डिफरेंट एनिमल्स. टूडे वी विल बी लर्निंग द डाइजेशन इन ग्रास ईटिंग एनिमल्स. ओके, सो इट इज वेरी कॉमन टू सी ग्रास ईटिंग एनिमल्स, दे च्यू लीजियरली व्हेनेवर दे आर फ्री. लीजियरली मीन्स जब वो फ्री होते हैं. जितने भी ग्रास ईटिंग एनिमल्स है, फॉर एग्जाम्पल काउ, बफेलो, बट यू विल फाइंड जब ये फ्री होते हैं तो दे च्यू करते रहते हैं, कुछ खा नहीं रहे होते हैं, ग्रास वगैरह वहाँ होती नहीं, बट फिर भी क्या कर रहे होते हैं, च्यू करने का काम करते रहते हैं. ये जब फूड अवेलेबल होता है, ग्रास अवेलेबल होती है, तो उसे फटाफट से च्यू कर लेते हैं और फिर उस च्यू करे हुए फूड को कहाँ भेज देते हैं, र्यूमन के अंदर. र्यूमन क्या है, इट इज़ अ पार्ट ऑफ देयर स्टमक. तो हम यहाँ समझते हैं, जैसे कोई भी ग्रास ईटिंग एनिमल है, जब वो ग्रास को च्यू कर रहा है, किससे च्यू करेगा, विद द हेल्प ऑफ माउथ. जब वो ग्रास को च्यू कर रहा है, ये जो च्यू करी हुई ग्रास है ये कहाँ जाएगी, र्यूमन में जाएगी. र्यूमन क्या है, स्टमक का ही पार्ट है, द पार्ट ऑफ स्टमक. ग्रास जब र्यूमन में आई तो वो कैसी थी, वो पार्शली डाइजेस्टेड फूड थी, उसने प्रॉपरली उसको डाइजेस्ट नहीं किया था, फटाफट फटाफट च्यू किया और उसने उसको र्यूमन में सेंड कर दिया. यहाँ पर ये पार्शली डाइजेस्टेड फूड जो है इसे हम कड कहेंगे. अब जब एनिमल फ्री है, जब काओ, बफेलो ये सब फ्री हैं, तब ये क्या करेंगे, ये इस कड को, इस पार्शली डाइजेस्टेड फूड को क्या करेंगी, सेंड कर देंगी कहाँ पर, वापस से माउथ के अंदर, और फिर ये बैठे बैठे उसको च्यू करती रहेंगी. अगर आपने कभी इस चीज़ को ऑब्जर्व किया हो एनिमल्स वगैरह को, तो आपने देखा होगा कि काओ क्या करती है, फ्री टाइम में बैठे बैठे बस मुँह चलाती रहती है, हम बोलते हैं जुगाली कर रही है. तो वो होता क्या है, ये जो कड है उसे वो यहाँ पर वापस अपने माउथ के यहाँ पर सेंड कर देती है और फिर माउथ फ्री टाइम में उसे बैठे बैठे आराम से ईजिली च्यू करता है. ये जो प्रोसेस काओ ने क्या किया, यहाँ से वापस पार्शली डाइजेस्टेड फूड को कहाँ भेजा, माउथ की तरफ भेजा, ये प्रोसेस कहलाता है रूमिनेशन प्रोसेस. और ये सारे एनिमल्स जो इस प्रोसेस को परफॉर्म करते हैं वो क्या कहलाते हैं, रूमिनेंट. तो काओ भी क्या है, एक तरीके से रूमिनेंट्स है. अब ये जो रूमिनेंट्स हैं, अगर हम इनके स्टमक के स्ट्रक्चर को अच्छे ऑब्जर्व करें, स्टडी करें, तो हम क्या देखेंगे, इनका जो स्टमक है वो फोर चैम्बर्स के अंदर डिवाइडेड होता है. क्या क्या है वो, फर्स्ट इज ह्यूमन, सेकेंड इज रेटिकुलम, थर्ड इज ओमेजम, एंड द फोर्थ पार्ट ऑफ द स्टमक इज एब्डो
मेसम, अब क्या हो रहा है, रूमेन तो आपने यहाँ पे स्टडी कर लिया, रूमेन जो स्टमक पार्ट है जहाँ पे पार्शली डाइजेस्टेड फूड है वो है, सेकंड इज रेटिकुलम, ओमेसम एंड एबोमेसम। तो आप ये डायग्राम के थ्रू इजीली अच्छे से इस टॉपिक को समझ। स्टूडेंट्स आपको यहाँ तक सारे टॉपिक्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब हम आगे के जो टॉपिक्स हैं डाइजेशन ऑफ सेलुलोज वो नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। इससे पहले आप बच्चों, आप लोगों की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या बनती हैं, आपको यू डोंट हैव टू लीव योर होम एंड यू नीड टू मेंटेन सोशल डिस्टेंसिंग, यू नीड टू ईट हाइजीनिक फूड, हेल्दी फूड एंड नीड टू ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर एंड यू हैव टू सैनिटाइज योर हैंड्स एंड वॉश योर हैंड्स फ्रीक्वेंटली विथ सोप 20 seconds. So be healthy, be fit and be safe. Thank you so much.